हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल एम रेलवे में। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो वैकेंसी निकल आया है हमारा जूनियर कोर्ट असिस्टेंट, उससे रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रखी है। यहाँ पे देखिए, ये बात जान लीजिए कि आपका पेपर जल्दी होगा, क्योंकि एक के बाद एक ये कोई ना कोई चीज ऐसी हमको नोटिफाई कर ही रहे कि ये लोग रेडी है, ठीक है, एग्जाम देने की। अगर आप लोग सोचोगे कि पिछली बार 6 महीने बाद हुआ था तो अब भी 6 महीने बाद होगा, तो वो मूर्खता की बहुत बड़ी निशानी होगी। क्योंकि देखो, पिछली बार क्या हुआ कि 23 जुलाई को इन्होंने आपका प्रीवियस ईयर पेपर भी भेज रखा है, ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप और आपका डिस्क्रिप्टिव। तब मैंने सोचा कि यार इन्होंने टाइपिंग वाला क्यों नहीं भेजा, लेकिन आज जो है इन्होंने 28 जुलाई की ये नोटिस है, लेकिन 29 जुलाई को आ रखी है टाइपिंग के लिए। जो पैसेज मिला था इनको कंप्यूटर पे, जो टाइपिंग होती है टाइपिंग स्पीड के लिए, तो दो पैसेज 2012 और 2016, ये दोनों भी पैसेज इन्होंने प्रोवाइड कर दिए हैं। लेट मी जस्ट शो यू द पैसेजेस ओवर हियर। तो देखो, ये 2016 का पैसेज है और ये कितना बड़ा पैसेज है, देखो बहुत ही बड़ा पैसेज है। अब मैं पढ़ के सुनाऊंगी तो ये मेरी बेवकूफी होगी पढ़ के सुनाने के लिए, इस वजह से मैं बस आप लोगों को बता रही हूँ कि ये बहुत बड़ा पैसेज था। इसमें ऐसे इतने ज्यादा कैरेक्टर तो नहीं, लाइक कि बहुत ज्यादा एक्सट्रीम स्पेशल कैरेक्टर ऐड वगैरह किए, लेकिन क्वेश्चन मार्क वगैरह है यहाँ पर। तो इट्स इजी था, ऐसा इतना हार्ड नहीं था देखा जाए तो, ठीक है। तो इतना बड़ा पैसेज था ये, देख रहे हो कि 2 पेज का पूरा ये पैसेज थे। 2016 का जो पेपर हुआ था आपका टाइपिंग टेस्ट वाला, यहाँ पे मतलब जो 2017 में, 2016 की रिक्रूटमेंट थी लेकिन 2017 में पेपर हो रखा था। अब 2012 वाला दिखाती हूँ मैं। 2012 वाला देखो, ये कुछ इस तरह से है, ठीक है। इतने ज्यादा भी स्पेशल कैरेक्टर्स अवेलेबल नहीं है इसमें, मतलब लाइक कि बहुत ही ज्यादा कुछ बोल्ड करना है, बोल्ड नहीं सॉरी, बहुत ज्यादा ऐसे कुछ क्वेश्चन मार्क या फिर कुछ सिंबल्स यूज करने, इस तरह से नहीं है, सिंपल सिंबल्स है। तो आप लोग कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। देखो 35 वर्ड पर मिनट वाली आपकी स्पीड चाहिए। स्पीड बढ़ाने के लिए आप डेली प्रैक्टिस कीजिए 10fastfingers.com पर, ठीक है। ये जो आपकी वेबसाइट है टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए, तो उस पे वहाँ पर आप लोग टाइपिंग की आपकी स्पीड बढ़ा सकते हो। और वहाँ पे 1 मिनट के लिए ही आपको टाइम मिलता है। 1 मिनट में आपको क्वेश्चन 200 वर्ड्स वगैरह करने होते हैं, ठीक है। तो कर लेना, लेकिन एक्यूरेसी का ध्यान रखो। स्पीड के साथ साथ एक्यूरेसी यहाँ पे बहुत मैटर करेगी, क्योंकि 97% एक्यूरेसी मांगी है इन्होंने। सो दैट्स द केस ओवर हियर। तो प्लीज, अगर अभी तक भी पढ़ाई शुरू नहीं की तो शुरू कर दो, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। और मैं ये बताना चाहूंगी कि जनरल अवेयरनेस का जो कोर्स है फॉर जूनियर कोर्ट असिस्टेंट एग्जाम, जो 1 जुलाई को रिलीज हो चुका है हमारे एंड्रॉइड एप्लीकेशन पे, प्लीज जाके इनरोल कर लीजिए। वो आप लोगों के लिए बनाया गया है, जिसमें इंडियन हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बायोलॉजी, पॉलिटी, स्टैटिक, जीके इंक्लूडिंग करंट अफेयर्स पढ़ाया जा रहा है। करंट अफेयर्स लेकिन इंपॉर्टेंट, ऐसा नहीं कि सारे महीने का, इतना भी आप लोगों के पास टाइम नहीं है। तो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर पढ़ाया जा रहा है, और भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर की क्लासेस मैंने रिकॉर्ड कर दी है, वो अपलोड कर दूंगी। आज पॉलिटी की क्लासेस अपलोड हो जाएंगी। तो बहुत ही ज्यादा सिस्टमैटिक तरीके से चल रहा है सब कुछ। प्लीज जाके इनरोल कर लीजिए, मात्र 999 रुपीज में आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। इसका पीडीएफ भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। 6 महीने की वैलिडिटी है इस कोर्स की। आप इसको डेस्कटॉप वर्जन पे भी देख सकते हो, सब कुछ हो सकता है आराम से। लेकिन अगर आप नहीं चाहते हो पढ़ना तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकती। लेकिन अगर आप पढ़ना चाहते हो और आप पढ़ने वाले बनो, मैं पढ़ाने के लिए रेडी हूँ। अब आने वाले टाइम में हमको ज्यादा काम करना पड़ेगा। अब कंप्यूटर लिटरेसी जो, या फिर कंप्यूटर नॉलेज वाला जो है टॉपिक है 25 मार्क्स का, उसके ऊपर ज्यादा काम करना पड़ेगा। और 25 में से 25 मार्क्स लाने ही है किसी भी हालत में, ठीक है। किसी भी हालत में हमें कंप्यूटर में 25 में से 25 मार्क्स लेकर आने, तभी जाके हमारा सिलेक्शन होगा। सो प्लीज बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये पैसेज मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि डेली बेसिस पे मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे पैसेज प्रोवाइड कर रही हूँ बच्चों। वो पैसेज आप लेकर टाइपिंग भी कर सकते हो, वो पैसेज आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए भी यूज कर सकते हो, आप वो पैसेज प्रीसी राइटिंग के लिए भी यूज कर सकते हो, सबके लिए यूज कर सकते हो। आप लोगों के लिए काम किया जा रहा है। आप लोग पता नहीं क्यों नहीं पढ़ाई कर रहे हो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इवन मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया रिलेटेड 3 क्लासेस डाल दी है आज, 3 क्लासेस, और आज का होगा 4 नंबर का क्लास होगा, आज 5 बजे आ जाएगा वो क्लास। तो वहां पर भी मैं इतना डिटेल में पढ़ा रही हूँ आप लोगों को। पूरे यूट्यूब पे कोई इतना डिटेल में नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि अगर पढ़ाएगा भी तो फिर वो पेड बैच में पढ़ाएगा। मैं आपको फ्री में पढ़ा रही हूँ, तो प्लीज वो ज्वाइन कर लीजिए, जल्दी से जल्दी वो देख लीजिए 3 क्लासेस। आज का क्लास जो आएगा वो भी देख लेना है आप लोगों को, ओके। तो इससे क्या होगा ना, इंटरव्यू में भी आपको बात करने के लिए बहुत ज्यादा कंटेंट रहेगा आपके पास। इंटरव्यू में कब बात कर पाते हैं कोई भी कैंडिडेट हो, तो जब उसके पास बहुत ज्यादा कंटेंट होता है उसके दिमाग में, तभी। तो प्लीज जाके सारे जो वीडियोस अभी तक अपलोड हो चुके हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया रिलेटेड, सारे जाकर देख लीजिए। रोज शाम में 6-7 बजे के आसपास आप लोगों को एमसीक्यू की क्लास भी मिल जाती है, तो वो भी प्लीज जाकर आप लोगों ने अटेम्प्ट करना है, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, शेयर दिस वीडियो, लाइक दिस वीडियो, प्लीज कीप रिवाइजिंग। और जो टेलीग्राम की लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी,
वहां से मेरे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। ओके बच्चों, थैंक यू।